ये हीरा भी रखी है, दूसरी भी रखी है। ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਵੀ ਚੀਜ਼ ਹੈਗੀ ਨਾ, ਉਹ ਬੱਕਰੀ ਹੋਵੇ, ਕੁੱਤਾ ਹੋਵੇ, ਮੱਛਲੀ ਹੋਵੇ, ਬੱਕਰੀ ਬਰੀਡ ਕਰਦੀ ਨਾ, ਬਰੀਡ ਸੇਲ ਹੁੰਦਾ। 4 ਸਾਲ ਤੋਂ ਸ਼ੌਕ ਚੱਲ ਰਿਹਾ। ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਮਾਂ ਮੇਰੇ YouTube ਚੈਨਲ ਤੇ ਕੀ ਹੋਏਗੀ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਨਾ, ਗੈਸ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਵਾ। दूसरे ही आयाम ही। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਹੋ ਗਿਆ। ਤੇ ਉਹ ਪਰਲਾ ਮੇਲ ਪੱਲਾ ਉਹ ਹਜੇ ਪੱਠਾ ਹੀ ਹੈ, ਉਹ ਤਕਰੀਬਨ ਹੈਗਾ ਸਾਲ 1.5 ਸਾਲ ਦਾ। ਅੱਛਾ, ਤੇ ਉਹ ਦੁਬਾਰਾ ਅੰਡੇ ਤੇ ਬੈਠੀਆਂ। ਹਾਂਜੀ, ਉਹ ਅੰਡੇ ਦੇ ਕੇ ਫਾਰਮ ਨਾਲ ਮਸ਼ੀਨ ਚਲਾਈ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਅੱਛਾ, ਮਤਲਬ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਅੰਡੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਉਦੋਂ ਨਾਲੋਂ ਨਾਲ ਹੀ ਲਾ ਦੇਣਾ। ਅੱਛਾ, ਉਹ ਸ਼ਾਮੂ ਇਹ ਵੀ ਸ਼ਾਮੂ ਹੈ। ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਦੋਆਂ ਨਾਲੋਂ ਕੱਦ ਬੜਾ ਹੈ ਨਾ, ਜ਼ਿਆਦਾ ਕਾਦੀ ਪਹਿਚਾਨ ਜ਼ਿਆਦਾ। ਇਹ ਤਾਂ ਅਜੇ ਆਪਣੇ ਕਿਹੜੀ ਨਸਲ ਹੈ? ਇਹ ਅਮਰੀਕਨ ਕੋਕਰ ਸਪਾਈਨਰ। ये भी बच्चे ही है? नहीं जी। तो भाई मेरी उम्मीद है कि आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। तो पीछे तो आप लोगों ने मुर्गियां वगैरह और डॉग्स वगैरह देख लिए हैं और सेटअप भी देख लिया है और उनका ब्रूडर हैचरी भी देख लिया है। ये दोस्तों दिखने में ही आसान चीज़ होती है, लेकिन असल में बहुत ज़्यादा मुश्किल होती है। सबसे पहले तो दोस्तों ऐसा सेटअप, ऐसे केज, ऐसा पिंजरा, ऐसे ब्रूडर वगैरह बनाने में ही बहुत पैसे लग जाते हैं। इतने पैसे आएंगे कहाँ से ऐसा सेटअप बनाने के लिए? तो लोगों की बहुत सारी वीडियोस देखने के बाद और कुछ भाइयों दोस्तों के सेटअप देखने के बाद मैंने भी फ़ैसला कर लिया था कि मैं भी कुछ ऐसा ही काम करूँगा, लेकिन पैसे नहीं हैं तो छोटे से मैंने स्टार्ट लिया है। एक छोटा सा मैंने केज बनाया, बाहर उसके जाली वगैरह लगाई। अब इसके अंदर मैं छोटे छोटे से 4-5 पोर्शन बनाऊंगा जिसके अंदर हम लोग अपनी मुर्गियां वगैरह रख लें। तो रैबिट्स मैंने रखे थे, बच्चे ब्रीड वगैरह माशाल्लाह से बड़ी अच्छी निकलती है, लेकिन इसका प्रॉफिट नहीं है, खुद खाने को दिल नहीं करता। पंजाब में हम लोग रहते हैं, फैसलाबाद का मैं रिहायशी हूँ, और इनके बच्चों को अगर हम बाज़ार में सेल करने के लिए लेकर जाएं तो कोई 200 लगाता है, कोई 250 लगाता है, इससे ज़्यादा नहीं। मेरी तो समझ में ये नहीं आए, लेकिन अब मैं इंशाल्लाह मुर्गियाँ रखूँगा और उनके चिक्स निकाल कर सेल करूँगा। 2000 years later। ओह सॉरी दोस्तों, इतना टाइम नहीं, लेकिन 6 महीनों के बाद हम लोगों ने जो एक मुर्गा लिया था और 2 मुर्गियां ली थी। एक ने बच्चे निकाले बहुत सारे और उनमें से बचे ये 4। अब चारों की नशोनुमा जारी है, उन्हें पाला जा रहा है, और हमारी मुर्गियां और मुर्गा वो भी ठीक है। मुर्गा कुछ ख़ास नहीं था तो इसलिए हम लोगों ने उसे कर दिया चेंज। हम लोगों ने उसे एक दोस्त को दे दिया। अब हमारे पास मुर्गियां और ये 4 चिक्स हैं। और मेन बात दोस्तों ये कि देखने में चीज़ अच्छी लगती है। वो एक मिसाल है ना, दूर के ढोल सुहाने होते हैं, जब पास जाएंगे तो कानों में दर्द होना शुरू हो जाएगा। कुछ ऐसा ही सीन मुर्गियों को रखने में है। ये आप लोगों को सुहाने ख्वाब नज़र आते होंगे। एकदम 4-5 मुर्गियाँ ली, एक मुर्गा लिया, बच्चे निकाले, जी लो जी हमने 2000 का सेल करना है, 3000 का सेल करना है। ऐसा कुछ भी नहीं होता दोस्तों। पहले हम लोगों ने 10 बच्चे निकाले, मौसम बदला, दिल करे वो सारे के सारे एक्सपायर हो जाएं। अगर किस्मत अच्छी है, अगर आपको तजुर्बा है तो शायद आप 10 के 10 बचा लें, लेकिन 100 में से तकरीबन 80-90% तो मरते ही हैं। यही रीज़न है कि ये जो हीरा चिक्स हैं इनकी डिमांड ज़्यादा होती है, क्योंकि हर किसी के बस में नहीं होता कि वो इन्हें लेकर जाए और पाले और फिर उनसे ब्रीड ले।
क्योंकि इन्होंने लेना है टाइम तकरीबन साल से 1.5 साल का ब्रीडर बनने के लिए। जब ये ब्रीडर बनेंगे तभी आगे आपको प्रॉफिट आना शुरू होगा। इतने अरसे के अंदर आपके इन चिक्स को बहुत सी बीमारियों ने घेरना है। अगर उनमें से बचते बचाते सभी बच गए तो भी आप लोगों को फ़ायदा नहीं होगा, क्योंकि आगे आप लोगों ने ब्रीड लेनी है तब ना कोई मसला बन जाए। अगर उस जगह से भी निकल गए, आप आगे चले गए, फिर बच्चे निकलवा लिए आपने, फिर मसला आएगा सेल करने का। सेल करने के लिए भी दोस्तों आप लोगों के पास दिमाग होना चाहिए और आप लोगों के पास होनी चाहिए क्वालिटी। अगर आप लोगों के जानवर अच्छे होंगे तो आपको अच्छी कीमत मिलेगी, अगर अच्छे नहीं होंगे तो वो सेल ही नहीं होंगे। तो इन्हीं चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए मैंने ये चिक्स वगैरह रखे हुए हैं। अब देखते हैं कि आने वाले वक्तों में क्या बनता है और क्या वाकई में ही मुझे प्रॉफिट मिलता है या फिर नहीं। अभी के लिए इतना ही, अगली वीडियो में मिलते हैं। अल्लाह हाफिज़।